ਜੋਤੀ ਸੰਧੂ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਅਦਾਰਾ ਤਹਿਲਕਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵੈਬ ਟੀਵੀ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ www.tehlkapunjab.tv। किसी एक अमुख संस्था ने अगर कोई लॉ एंड ऑर्डर बिगाड़ने की कोशिश की तो उसको सभी को एक जैसा नहीं समझ लेना चाहिए। हर समाज में अच्छे और बुरे लोग होते हैं, हर प्रकार के लोग। अगर किसी एक संस्था ने गलत काम किया, राष्ट्रद्रोह में काम किया, तो ऐसा नहीं कि सभी संस्थाएं इस प्रकार से करेंगे। कोर्ट के आदेश में कहां पालना नहीं हो रही? कोर्ट ने अगर कहा है 15 दिन, तो कोर्ट में मैंने कहा था हम एप्लीकेशन डालेंगे, हम डबल बेंच पे जाएंगे, हम अपनी बात को रखेंगे। अगर बात सही से रिव्यू का अधिकार हर व्यक्ति को है, हम रिव्यू पिटिशन दायर कर रहे हैं। आपका संस्थान अभी मानता है? बिल्कुल, हम जानते हैं, हम मानते नहीं, हम जानते हैं। हम गुरुजी के साथ रहे हैं, हमने गुरुजी के साथ जिया है, हम अच्छे से महाराज जी को समझते हैं, महाराज जी को जानते हैं। अगर डबल बेंच से आपका अगर आगे सुप्रीम कोर्ट है, बहुत सारे आगे ऑप्शन खुली हुई है, बहुत सारे लीगल रास्ते हैं, हम उन तक पहुंचेंगे। बड़ी तादाद में जो है लोग इकट्ठे हो रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल जा रहा है। कहीं ना कहीं हमारे सूत्रों से भी जो जानकारी मिलती है, लोगों को कहा गया है कि वो ना सिर्फ पंजाब से बल्कि बाकी स्टेट से भी यहाँ पे आए, अपने काम काज छोड़ के यहाँ पे आके वो रहे, और उनको कहा गया कि देखो हाईकोर्ट के निर्देश में ना किसी ने, मैं थोड़े एक रिक्वेस्ट करना, सब तो पहले तो जजमेंट पूरी तरह पढ़ो, क्योंकि जजमेंट में कोर्ट ने कोई निर्देश ऐसे नहीं दिते। कोर्ट ने सिर्फ दिलीप जावर पूरन सिंह की याचिका नु खारिज किया है, और ओदे च उन्होंने कहा कि क्योंकि यह व्यक्ति क्रिमेशन करना चाहता है, इसनु क्रिमेशन का अधिकार नहीं दिता जाता है, नहीं है बेटा, झूठा असामाजिक तत्व है जिन्हें समाज को मिसगाइड करने की कोशिश करती है। तो इस करके अधिकार संस्थान के लोगों का है, और प्रशासन खुद संस्थान के नाल मिलकर, संस्थान के मैनेजमेंट नाल मिलकर यह काम कराए। असं उन्हों क्लैरिफाई करांगे कि वो उस केस तो ना डेथ होगी, हमारे असं फिर सोनू ਅਸੀਂ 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 ਡਬਲ ਬੈਂਚ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਡਬਲ ਬੈਂਚ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖਾਂਗੇ ਮਾਰੀ ਸਮਾਧੀ ਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨੇ, ਔਰ ਕਿੰਨੇ ਜਜਮੈਂਟਸ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਅਜੇ ਹਿਸਟਰੀ ਚ ਕਿੰਨੇ ਅਜੇ ਕੇਸਿਸ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਸਮਾਧੀ ਚ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨੇ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਚ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਔਰ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਸਭ ਇੱਕ ਰਿਊਮਰਸ ਬਣ ਰਹੇ ਹੈ, ਸਮਾਜਿਕ ਤੱਕ ਐਸੇ ਰਿਊਮਰਸ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੱਡਾ ਕੋਈ ਅਗਰ ਮਾਹੌਲ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆ ਜਾ ਰਹੇ ਤੋ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਐਜਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਨੋਰਮਲ ਸਥਿਤੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਕਦੀ ਵੀ ਡੇਰਾ ਦੇ ਡੇਰੇ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪਿਛਲੇ 35 ਸਾਲੋਂ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਆਰਗਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਦਿਵੇ ਜੋ ਕਿ ਜਾਗ੍ਰਿਤੀ ਸੰਸਥਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਇਸ ਆਸ਼ਰਮ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੀ ਇੱਕ ਵੀ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਉਂਗਲੀ ਤੱਕ ਟੱਚ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਦੱਸਿਆ। ਜੋ ਸੰਸਥਾਨ ਕਿਸੇ ਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੱਕ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਉਠਾਇਆ, ਕਿਆ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਅਗੇਂਸਟ ਜਾਏਗਾ, ਦੇਸ਼ ਕੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕੇ ਅਗੇਂਸਟ ਜਾਏਗਾ? ਆਪ ਸੋਚੋ। ਸੋ ਸਰ, ਆਪਣਾ ਪਿੰਡ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋਗੇ? ਪਿੰਡ ਹਾਜੀ ਸ਼ਮਸ਼ਾਬਾਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋਂ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ 14-15 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜਾਣ ਲੈਣ, ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਦੁਨੀਆ ਬਹੁਤ ਹੁਣ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ ਵੀ ਗਿਆਨ ਚਲੇ ਗਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਕੀ ਰੱਬ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਨੇ ਕੀ? ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ, ਰੱਬ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਆ, ਗਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਮਤਲਬ
ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ ਪਾਇਆ, ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਕੀਤਾ, ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣੀ ਹਟਾਇਆ ਤੇ ਚੰਗੇ ਰਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਲਾਇਆ ਗਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ 10 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਸਮਾਧੀ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਏ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ? ਦਰਸ਼ਨ ਏਦਾਂ ਆ ਵੀ ਕੋਈ ਇੰਨੀ ਭਗਤੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਭ ਤੋਂ, 3 ਘੰਟੇ ਜਿਹੜਾ ਬਹਿ ਕੇ ਮਤਲਬ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ, 3 ਘੰਟਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਮਾਲਕ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਜੇ ਬੰਦਾ ਮਤਲਬ ਥੱਕਾ ਬੰਦਾ ਕੰਮ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਬਹਿ ਹੁੰਦਾ, ਮਤਲਬ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਭਗਤ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ? ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ? ਉਹ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਇੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਪਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਭਗਤੀ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਪਤਾ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇੰਨਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਕਿਉਂ ਇੰਨੀ ਸਾਤੋਂ ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜੋ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਪਤਾ। ਸੋਹਣ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇੱਕ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ ਨਾ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਧੀ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਅਦ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਇਲਾਕੇ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ? ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਹੈ, ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਸਥਾ ਦੀ ਘਰੀ ਡੇਰੇ ਗਈ ਹੈਗੀ? ਡੇਰੇ ਗਈ ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ? ਡੇਰੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਗਏ, ਉਦੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਕਿਤੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ, 7-7 ਸਾਉਂਡ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ, ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਫਿਰ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ। ਚਲੋ ਵਿਚਾਰ ਠੀਕ ਸੀਗੇ ਜਿੰਨੇ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਵਧੀਆ ਵਿਚਾਰ। ਆਪਕੋ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਉਨਕਾ ਜੋ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਹੈ ਵੋ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰੀਰ ਕੋ ਮੁਕਤੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਕਾ? ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ। ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ, ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਤਾਈਏ, ਜੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੇ ਉੱਪਰ ਆਸ਼ੂਤੋਸ਼ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਹਾਈਕੋਰਟ ਦਾ ਆਰਡਰ ਆਇਆ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਆਪਕਾ ਉਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ? ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆਪ ਲੋਕ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਚਲੇ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਸ ਸਥਿਤੀ ਮੇਂ ਹੈ, ਕੈਸਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕੁਛ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜਨ ਆਪਕੋ ਸਾਥ ਦੇਤੇ ਹੈ ਨੂਰ ਮਿਲ ਕੇ? ਨਹੀਂ, ਸਵਾਲ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਸਮਾਧੀ ਚ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੇਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਦੀ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ? ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ ਕਿਹਾ 15 ਇੰਚ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰਨ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਸੰਸਕਾਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ, ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਮਾਧੀ 'ਤੇ ਬੈਠਾ। ਹਾਂਜੀ, ਜੇ ਸਮਾਧੀ 'ਚ ਬੈਠਾ ਤਾਂ ਉਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਮਾਧੀ 'ਚ ਉੱਠਣੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਸਮਾਧੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਲੱਗਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਹੋਏ ਆ, ਅਤੇ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਾਧੀ 'ਚ ਬੈਠ ਸਕਦੇ। ਗੋਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਨੇੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਡੇਰੇ ਦੇ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਉਸ ਬਾਰੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ? ਜੋ ਜੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਇਹ ਡੇਰੇ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਸਮਾਧੀ 'ਤੇ ਬੈਠ ਰਹੇ ਆ, ਸਮਾਧੀ 'ਤੇ ਬੈਠਾ 10-15-20 ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਜੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਦੇ ਆਰਡਰ ਹੀ ਆ ਗਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ
ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। आप देख ही रहे हो कि पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट का जो ऑर्डर आया उसके तहत एक कमेटी बनाई गई है। जो कमेटी जो दिशा निर्देश देगी उसके अनुसार हम कार्रवाई करेंगे। जो सिक्योरिटी की तरफ से जो वो हमारे पूरे अरेंजमेंट जाम। किस तरह के अरेंजमेंट्स अभी तक आपने यहाँ पर किए हैं और आगे क्या अरेंजमेंट्स अभी आप करने वाले हैं? अभी अरेंजमेंट तो आप देख रहे हो कि हम जो भी कोई आता है यहाँ पर हम स्क्रीनिंग वगैरह उसकी करवा रहे हैं और हमारी नज़र है सभी पे। और इसके अलावा हमारे जो नाका पॉइंट्स वगैरह हमने जहाँ जहाँ हम सोच रहे हैं वहाँ पर लगे हुए हैं, तो हर तरह से हम हर पहलू पे हम सोच विचार कर यहाँ पर अरेंजमेंट। आश्रम के प्रतिनिधियों से आपकी कोई बात नहीं है, वो क्या कह रहे हैं? उनसे इन टच है और कोई ऐसी बात नहीं है और एक दूसरे को पूरा कोऑपरेट कर रहे हैं। कितने अनुयायी यहाँ पर अंदर होंगे इस आश्रम के अंदर, कितने संख्या में अनुयायी? अनुयायी तो इनके ज्यादा जो हैं स्वामी हैं और जो इनके परमानेंट फॉलोअर्स वही हैं, क्योंकि हमने इनको बोला हुआ है जितने वो आते हैं जो यहाँ पर, तो वो फिर शाम को हम चाहे वो कहते हैं शाम को वापस चले जाएं। ज्यादा वापस चले जाने को दूर वाले कोई वो रहते हैं, बाकी सारे उन्हें करीब 600-700 के करीब जो आता जाता है। तो जो आपके उच्च अधिकारी हैं अभी तक कोई योजना उन्होंने आपको बताई है कि आगे क्या करना है? हम बिल्कुल बना रही हैं, हमारे ऑफिसर्स भी यहाँ पर विजिट किया, एसएसपी डीसी साहब सभी यहाँ पर विजिट किया और वो बना रहे हैं। तो कुल मिलाकर पुलिस और प्रशासन इस पूरी मूवमेंट को लेकर जुट गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हाईकोर्ट का जो ऑर्डर है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या किया जा रहा है? हाँ जी मल्होत्रा जी, सेंटर में देख के बात कर लेना जी, आप पकड़ना डाउन करो माइक। जैसे आप सभी को मालूम है भी उस जो ऑर्डर के तहत वो एक कमेटी जो कॉन्स्टिट्यूट की गई है, जो कमेटी जो दिशा निर्देश देगी उन पे वो हम पालना करेंगे। यहाँ एक काफी बड़ा जो चिंता थी वो इस चीज को लेकर भी थी कि क्योंकि एक डेरा हरियाणा में भी एक घटना हो चुकी है, तो उस तरह की चीजें यहाँ ना हो। सिक्योरिटी के क्या अरेंजमेंट्स हैं और आपकी असेसमेंट क्या है अंदर? क्योंकि जैसे आपको चिंता है वैसे ही हमें भी इस बात की चिंता है और हमने पूरा इस तरफ से हम कॉन्शियस हैं और पूरा हमने अरेंजमेंट किया। सतीश जी, कितने बंदे अंदर हो सकते हैं जो अनुयायी, कितनी तादाद में अंदर हैं? क्योंकि आप नहीं, कोई बहुत ज्यादा नहीं, जितने आते हैं शाम को चले जाते हैं। अगर कोई रहता है तो हमने उसका रजिस्टर लगवाया हुआ है, तो हमारे जो आदमी है वो चेक करते हैं भी कौन आदमी अंदर है, और जो रह रहा है वो उसका भी टेलीफोन नंबर और एड्रेस और साथ में जो किसने उसको किसके रेफरेंस से वो रह रहा है वो रहते हैं। वैसे जो आना जाना है का वो कितना है? आना जाना 3000 के करीब, 500 के से 700 के करीब। इस समय आपकी अप्रोच क्या है, क्या आप चल रही है या कुछ बातचीत चल रही है मैनेजमेंट के साथ? नहीं, मेरा इस लेवल पे मैं नहीं हूँ, क्योंकि ये तो जो कमेटी है वही जो हरियाणा पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट की तरफ से जो निर्देश है उसी का, लेकिन मेरा मैं लगातार इनसे इन टच हूँ। अगर कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम जब मुझे नजर आता है तो मैं इनसे बात करता हूँ और वो सॉल्व करता हूँ। आपने बात कही थी कि आर्म्स अंदर नहीं है, तो किस बुनियाद पे आपने कहा था कि आपने चेक किया है? यस यस यस, मैंने इलीगल वेपन्स
के बारे में जो बात हुई थी, तो ऐसा कोई इलीगल वेपन वगैरह वी आर वेरी मच कॉन्फिडेंट, क्योंकि हमारी लगातार एनसी भी है, तो जो इनके पास लाइसेंसी भी है वो भी हमें पता है। आपको लगता है उनको कॉन्फिस्केट करने की जरूरत पड़ेगी आपको, या अभी कोई ऐसा? नहीं नहीं, ऐसा अभी कुछ नहीं है, ना ही स्पोर्ट्स मीडिया में काफी थी कि यहाँ पे बड़ी फोर्टिफिकेशन हो रही है हाईकोर्ट के ऑर्डर के बाद, जो लोगों को आने जाने में रोका गया, हमें भी जैसे पीछे वहां पे रोक दिया गया था, डेरा के कुछ लोगों ने आके पुलिस को बोला तभी हमें अंदर आने दिया गया, तो क्या फोर्टिफिकेशन कुछ इस तरह की हो रही है कि ताकि अगर नहीं ऐसा कुछ नहीं, पहले दिन जरूर कुछ हुआ था तब तो हम पहुंच गए थे यहाँ पर और सारा ठीक हो गया था, सॉल्व हो गया था, तो आप देखा होगा आपने ये सारा कंट्रोल हमारे पास है, अब इनके पास वो कंट्रोल नहीं होगा, तो ऐसी कोई बात नहीं है। ऐसा ऐसा नहीं हो सकता, नहीं नहीं हम डिफरेंट पॉइंट्स पे हैं, आज भी एक्सेप्टर भी लगे हुए हैं, कभी हैं कोई किसी पॉइंट पे, तो जैसे हम अपनी प्लानिंग करते हैं उसके तहत और क्या आप वहाँ तक गए, क्या पुलिस वहाँ तक पहुँच पाई है, क्या उनको देख पाई है, उसके बारे में भी जानना चाहेंगे कि लोग जानना चाहते हैं कि आपकी स्थिति क्या है, क्या पुलिस वहाँ तक पहुँच पाती है कि आपको भी रोक दिया जाता है? नहीं, उसके लिए जो उनके पर्सनल सिक्योरिटी गार्ड हैं, जो पर्सनल उनके साथ लगे हुए हैं, वो डेली उनको चेक करते हैं, वो ही हमें सपोर्ट करते हैं। क्या नहीं, मैं ऐसे देखो ये धार्मिक मैटर है, उनका अपना उसमें आस्था है, तो ऐसी किसी की भी धार्मिक धर्म जो जज वो हटाने नहीं, ऐसा कोई जज सिक्योरिटी कोई बॉडी और चीज होती है, उसमें उनको जो सी आर पी के जो जवान है वो अभी ਸਾਡੀ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀ ਆਪਣੇ ਸੁਝਾਅ ਭਰੇ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਯੂਟਿਊਬ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਅਪੀਲ ਹੈ ਕਿ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਲੱਗੇ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਬਟਨ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾਉਣ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਈਮੇਲ ਆਈਡੀ ਦਾ ਪਾਸਵਰਡ ਪਾ ਦੇਣ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਅਪਲੋਡ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੀ ਈਮੇਲ ਆਈਡੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਵੋਗੇ। ਇਸੇ ਹੀ ਆਸ ਨਾਲ ਅਦਾਰਾ ਤਹਿਲਕਾ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪਬਲਿਕ ਪੁਲਿਸ ਮੋਨੀਟਰ ਦੇ ਆਫਿਸ ਦੀ ਇੰਚਾਰਜ ਜੋਤੀ ਸੰਧੂ, ਦੁਆਬਾ ਮਾਰਕੀਟ, ਸੈਕਿੰਡ ਫਲੋਰ, ਆਪੋਜਿਟ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ, ਜਲੰਧਰ।